ये गेज है। इस गेज का काम क्या है? इस गेज का काम इतना ही है कि इसमें वाटर के फ्लो का प्रेशर बताता है कि किस पीएसआई पर, किस पर्टिकुलर प्रेशर पर, स्पेशली केजीएफ में या फिर पीएसआई में। दो स्केल होते हैं इसके मेजरमेंट के। ये देखिए केजीएफ या पीएसआई। तो इन जनरल पीएसआई में इसका प्रेशर जो होता है वो करीब करीब 56 से 60 होना चाहिए, और केजीएफ में इसका प्रेशर 4 के आसपास होना चाहिए। 3.7 से एबव और 4 से लेकर 5 तक, 3.7 से लेकर 5 तक इसके बीच चलता है प्रेशर। और ये फ्लो को मेंटेन करने का एक तरह का कांस्टेंट प्रेशर बनाए रखते हैं, जिससे जो है वाटर फ्लो होता रहता है किस सप्लाई में, लूप लाइन में, चिलर की लूप लाइन में।